हेलो एवरीवन, दिस इज कुशल एंड आई वेलकम यू टू माय चैनल. गाइस, टुडे आई एम गोइंग टू टीच यू द सेकंड पोयम ऑफ द हॉर्नबिल. ओके, सो लेट मी टेल यू दैट इट इज रिटन बाय टेड ह्यूज. टेड ह्यूज वाज एन अमेरिकन पोएट. And the Lebanon Top is one of his famous poems. So before starting the poem, I would like to tell you some important things, some important points. Okay, like what is the Lebanon and what is Goldfinch. Means the important things which are very essential to understand the poem. So let me tell you what is Lebanon. So guys, you may see a tree here in this image. It is Lebanon tree. Lebanon is a tree with hanging branches and yellow flowers. It looks very beautiful. Nature to apne aap mein hi bahut beautiful hoti hai. So see Lebanon tree. It is very beautiful and its flowers are poisonous. Students, we will read about goldfinch, a bird, in this poem. You may see goldfinch here. It is a beautiful bird and it makes its nest on the Lebanon in the Lebanon tree. It has poisonous flowers, so she feels that it is safe for its young ones. Okay, so it will be helpful for you to understand. I am moving to the theme of the poem. Every piece of writing has some theme. So what is the theme of this poem? Okay, let's do it. The poem Lebanon Top by Ted Hughes describes a mutual relationship between a Lebanon tree, which is large, beautiful, but quite long, and a goldfinch bird, which is quite amusing, beautiful, but without a shelter. Okay, so this is about mutual relationship between a Lebanon tree and a goldfinch. Remember it, guys. The Lebanon tree gives the house to the bird and its young chicks, and the bird in turn takes away its dead silence. Okay, so life is all about it, sharing the things with each other, helping each other. Okay, thus the poet here in the poem wants to tell the reader the importance of living with each other. This is very important. Every person has different capabilities and things. We should live with each other and always try to lend a helping hand, and others will also do the same. Only then life becomes meaningful, life becomes beautiful. Okay, so this is the theme of the poem. Now let's move to the explanation of the poem. The Lebanon top is silent. The Lebanon top is silent. There is silence on the top of the Lebanon tree. खामोशी होती है Lebanon top की जो है टॉप के ऊपर. क्वाइट स्टिल इन द आफ्टरनून येलो सेप्टेम्बर सनलाइट. क्वाइट स्टिल एंड देर इज नो मोशन. कोई हलचल नहीं होती है Lebanon टॉप के ऊपर. जो Lebanon ट्री है उसकी टॉप बिल्कुल साइलेंट होती है. देर इज नो मोशन. कब? लेट्स सी. इन द आफ्टरनून येलो सेप्टेम्बर सनलाइट. दोपहर में येलो सेप्टेम्बर सनलाइट.
सितंबर की सनलाइट में, ठीक है, कौन से मंथ की बात हुई है, सितंबर मंथ की बात हुई है, अ फ्यू लीव्स येलोइंग एंड अ फ्यू लीव्स हैज गोन येलो, कुछ पत्तियां जो हैं वो येलो हो गई हैं, ठीक है, पीली पड़ गई है, मतलब सूख सी गई है, मुरझा सी गई है, ऑल इट्स सीड्स फॉलन एंड ऑल इट्स सीड्स हैव फॉलन, इट इंडिकेट्स दैट देयर इज ऑटम सीजन व्हेन द लीव्स ऑफ अ ट्री फॉल, ओके एंड गाइस पे अटेंशन टू वन थिंग, सेप्टेम्बर सनलाइट हियर व्हाट इट डिवाइस इज यूज्ड, मे यू गेस व्हाट इट इज, येस ऑफ कोर्स इट इज एलिट्रेशन, इट इज एलिट्रेशन, ओके, अ फ्यू लीव्स येलोइंग ऑल इट्स सीड्स फॉलन, इट सीम्स दैट द बीहोल्डर ऑफ द लैबर्नम ट्री हैज सीन इट इन द मंथ ऑफ सेप्टेम्बर एंड द सीजन इज ऑटम व्हेन इट्स लीव्स फॉल, ओके लेट्स प्रोसीड टिल द गोल्डफिंच कम्स. देखिए ऊपर बताया गया था कि जो लैबर्नम टॉप है वो साइलेंट होती है, कोई हलचल नहीं होती, कब तक, टिल द गोल्डफिंच कम्स, जब तक गोल्डफिंच नहीं आती, ओके मींस आफ्टर द गोल्डफिंच कम्स टू द ट्री इट्स साइलेंस इज स्पॉइल्ड, ओके गोल्डफिंच इज अ काइंड ऑफ बर्ड आई शोड यू इन द इमेज विद अ ट्वीचिंग चिरप, विद अ ट्वीचिंग चिरप, चिरप है सॉरी चिरप, इट कम्स टू द लैबर्नम टॉप विद अ सडन मूवमेंट, विद अ सडन जर्किंग मूवमेंट, ये जो ट्वीचिंग वर्ड है इसका मतलब होता है विद अ सडन जर्क और जर्किंग मूवमेंट, एक जर्किंग मूवमेंट के साथ, झटके के साथ, ठीक है, चिरप चिरप करती हुई आती है, ओके गोल्डफिंच कम्स टू द लैबर्नम टॉप विद ए जर्किंग मूवमेंट एंड विद चिरप, अ सडननेस startlement at a branch end and it comes with quickness, suddenness means quickness, startlement means with an alarm, ek alarm ke sath chaukati hui aati hai, matlab chauka deti hai, alarm kar deti hai, at a branch end and it comes, it sits एट अ ब्रांच एंड, आ करके ब्रांच के एंड पर बैठ जाती है, ठीक है, आई होप इट इज क्लियर टू ऑल कि गोल्डफिंच आती है और जब तक गोल्डफिंच नहीं आती तब तक लेबनम टॉप के ऊपर खामोशी रहती है, ठीक है, और ये आती कैसे है, इट कम्स विद अ जर्किंग मूवमेंट, चिरप, क्विकनेस एंड अ स्टार्टलमेंट, it sits at a branch of laburnum tree, then sleek as a lizard and then it sleek, sleek means move elegantly, shandar dhang se chalna, dheere dheere chal, nazakat se chalna, hai na, as a lizard, then it moves elegantly, moves slowly like a lizard, आपने लीजर्ड को चलते हुए देखा हुआ वॉल के ऊपर किस तरीके से धीरे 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 जो है ना वो अपने शिकार की तरफ बढ़ती है, तो खैर ये किसी शिकार की तरफ तो नहीं बढ़ रही है लेकिन इसकी जो चलने की मूवमेंट है जस्ट लाइक दैट ऑफ ए लिजर्ड,
okay. So it moves like, it moves slowly, elegantly, just like a lizard. Students, here you may see that a comparison has been drawn. Comparison between the movement of the goldfinch and that of a lizard. And as has been used here. And whenever a comparison is brought out between two dissimilar things on the basis of some similarities by using as or like, then it is simile. Okay, then it is simile, S-I-M-I-L-E, simile. Okay, and alert and abrupt means its movement is alert and sudden, just like a lizard. Ek lizard ki tarah hi bilkul sudden hota hai aur alert hota hai uska jo movement hota hai, uski jo harkat hoti hai goldfinch ki. Okay, she enters the thickness. So students, yahan aap ek baat dhyan rakhenge, if you are asked to which the movement of goldfinch has been compared, किससे कंपेयर किया, उसकी मूवमेंट को, नॉट गोल्डफिंच को, गोल्डफिंच की मूवमेंट, उसकी मूवमेंट को लिजर्ड की मूवमेंट से कंपेयर किया गया है ना. यस, नाउ शी एंटर्स द थिकनेस एंड अ मशीन स्टार्ट्स अप, देन शी एंटर्स द एंटर्स इन द डेप्थ ऑफ द थिक ट्री, laburnum tree. It enters in the depth of the tree. Tree ki gehrai mein jo hai, in branches ki gehrai mein wo enter kar jati hai, and a machine starts up. And in this way, a machine begins. Machine of what? Chitterings. Of chitterings and of a of tremor of wings and trillings. A machine starts of chitterings. Chittering means chirping, tremor of wings means shaking of wings, and trillings, vibration. Trilling means vibration. Means there starts a machine of chitterings, tremor of wings, fluttering of wings means, and trillings, vibration. The whole tree trembles and trills, and this, in this way, the whole tree starts trembling, thrilling. Okay, whole tree trembles means there comes life in the tree after the arrival of the goldfinch. In this way, the whole tree starts trembling and thrilling. Thrilling means trembling, kaapna. Theek hai? Uttejit ho jana matlab. Usme life aa jati hai pure tree mein. Students, you may see that tree trembles. Here again, this is an example of alliteration. Tree trembles. Okay? Consonant sound is repeated here. Tree trembles. So, it is an example of alliteration. Okay, and if you are asked the poetic device used in the whole line, in this whole line, then you would say personification. Okay, personification. In this way, it is personification. Why? Because the tree has been personified here. The whole tree trembles and thrills. Okay. Sara ped jo hai ye kaapne lagta hai, uttejit ho jata hai, thrill ho jata hai. It is the engine of her family. So, it is the engine of her family. Yahan par it jo hai, ye goldfinch ko bola gaya hai. It is the engine of her family. Machine shuru ho jati hai.
शोर होने लगता है, चिरप वगैरह का, चिटरिंग्स है ना, ट्रेमर ऑफ विंग्स, फ्लटरिंग ऑफ विंग्स का शोर शुरू हो जाता है। और इस मशीन को चलाने वाला कौन है, कौन है मशीन को चलाने वाला? इंजन ऑफ अवर फैमिली। तो ये इंजन कौन है? गोल्डफिंच है। गोल्डफिंच के आने से और वहाँ हलचल हो गई है, लाइफ की शुरुआत हो गई है। तो इस तरीके से ये इंजन है उसकी फैमिली का। इंजन कौन है? गोल्डफिंच है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। कंपैरिजन हैज बीन ड्रॉन बिटवीन द गोल्डफिंच एंड द इंजन, सो इट इज मेटाफर हियर, पोएटिक डिवाइस यहाँ पर मेटाफर होगा। ओके, शी स्टॉक्स इट फुल एंड देन शी फीड्स हर यंग वंस टू देयर फिल। उनका जो है उनको फीड कराती है, वो उनको खाना देती है। देट फ्लड्स आउट टू अ ब्रांच एंड, फ्लड्स आउट मीन्स लीड ऑन टू, चले जाना। देन शी लीड्स ऑन टू अ ब्रांच एंड शोइंग हर बार्ड फेस आइडेंटिटी मास्क। शी लीड्स ऑन टू अ ब्रांच एंड एंड हर बार्ड फेस इज विजिबल विच सर्व्स एज एन आइडेंटिटी मास्क। उसका जो चेहरा है वो बार्ड फेस है, उसके ऊपर मतलब स्ट्राइप्स ही हैं, ठीक है, और यही उसका क्या है, आइडेंटिटी मास्क है। क्लियर? यू मे सी इन द इमेज, सो लुक एट दिस इमेज, लुक एट द गोल्डफिंच गाइज, यू मे सी स्ट्राइप हियर ऑन इट्स फेस एंड दिस इज हर आइडेंटिटी मास्क। ओके, सो वो अपना बार्ड फेस जो कि उसका आइडेंटिटी मास्क होता है उसको शो करते हुए और वो ब्रांच के एंड पे चली जाती है, बैठ जाती है, क्या करने के बाद, अपने बच्चों को, यंग वंस को खाना खिलाने के बाद, उनका पेट भर के। मदरली केयर को भी हम यहाँ देख रहे हैं। वन मोर थिंग इज शोन हियर, मदरली केयर। ओके, देन विद एरी डेलिकेट विसल चिरप विस्परिंग शी लॉन्चेस आउट टूवर्ड्स द इनफाइनाइट एंड द लेबनम सबसाइड्स टू एम्प्टी एंड देन विद एरी, एरी मीन्स स्ट्रेंज, एरी मीन्स स्ट्रेंज, और फिर स्ट्रेंज डेलिकेट विसल के साथ, विसल और चिरप के साथ, और ये चिरप कैसे होता है, विस्परिंग मीन्स बिल्कुल लोरी, धीरे धीरे आवाज में, ठीक है, एंड देन विद स्ट्रेंज डेलिकेट विसल चिरप साउंड शी गोज अवे टूवर्ड्स द इनफाइनाइट मीन्स शी फ्लाइज इन टू द स्काई। इनफाइनाइट मीन्स स्काई, इनफाइनाइट क्या होता है, स्काई, और फिर वो स्ट्रेंज और डेलिकेट विसल, विसल की आवाज सी करती हुई, चिरप की आवाज करती हुई, और ये आवाज बड़ा डेलिकेटली होती है, लॉली होती है। शी लॉन्चेस अवे टूवर्ड्स द इनफाइनाइट, और वो इनफाइनाइट की तरफ चली जाती है, आकाश की तरफ उड़ जाती है। एंड द लेबनम सबसाइड्स टू एम्प्टी एंड इन दिस वे द लेबनम ट्री बिकम्स एम्प्टी। सबसाइड्स मीन्स टू बिकम लेस, ठीक है, कम हो जाना, इसका मतलब लेबनम टॉप जो है वो एम्प्टी हो जाता है। ठीक है, तो उसके आने से एकदम से लाइफ आ जाती है लेबनम ट्री में, और उसके जाते ही वो फिर से खाली हो जाता है। इन दिस वे वी रीड अबाउट द रिलेशनशिप ऑफ ए गोल्डफिंच एंड द लेबनम ट्री। स्टूडेंट्स, नाउ आई वुड लाइक टू टेल यू वन मोर इम्पोर्टेंट थिंग हियर। आई वुड डिस्कस
poetic devices here. Okay. Yes, first of all, I would like to tell you sound at the beginning of two or more consecutive words. Then stances of alliteration in the poem are as follows. इसमें alliteration की examples आए हैं, कौन कौन से आए हैं, चलो देखते हैं. September sunlight, okay. September sunlight. Consonant sound S is repeated here, so it is an example of alliteration. Once again we have alliteration, tree trembles, okay. T sound is repeated here, so it is again alliteration. Now second one, simile. Comparison between two things using like or as. Sleek as a lizard. Okay. So this is simile. Now I'm moving to the third one. Metaphor. An indirect comparison between two things. You may say implied simile. छुपा हुआ simile. Comparison होता है पर वो कंपैरिजन क्लियर नहीं होगा. सिमिली में कंपैरिजन क्लियर होता है. एज और लाइक का यूज होता है तो क्लियर हो जाता है. जब एज और लाइक का यूज नहीं होता है तो क्या हो जाता है, वो मेटाफर हो जाता है. सो इट्स वेरी इजी. ओके. जनरली ए क्वालिटी इज कंपेयर्ड. शी एंटर्स द थिकनेस एंड अ मशीन स्टार्ट्स अप. सो सी हर यंग वंस हैज बीन कंपेयर्ड टू द मशीन. ओके. सो मशीन हियर मेटाफर इज यूज्ड. And the noise created by the movement of the birds compared to the machine's noise. Okay. क्योंकि जैसे मशीन नॉइज करती है ऐसे बच्चे वो चिटरिंग करने लग जाते हैं, उसके यंग वन चिटरिंग करने लग जाते हैं, तो ये मेटाफर का एग्जाम्पल है. एंड इट इज द इंजन ऑफ अर फैमिली. यहाँ पर इट जो है गोल्डफिंच को बोला गया है, तो गोल्डफिंच जो है इंजन है अपने परिवार का. जिस प्रकार से एक मशीन को एक इंजन चलाता है, एक मशीन को, मशीन जो है, मशीन कैनॉट रन विदाउट एन इंजन. इन द सेम वे द यंग वंस कैनॉट लास्ट विदाउट देयर मदर. ओके. सो मदर इज द इंजन एंड दे आर द मशीन. ओके. सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वन. Personification. Fourth one is personification. The attribution of personal nature characteristics to something non-human. The whole tree trembles and thrills. I told you while explaining the poem. Okay, now I'm moving to fifth one. Transferred epithet. The figure of speech where the adverb is transferred to another noun. Her bowed face identity mask. उसका जो bowed face होता है वो identity mask होता है. यहाँ पर एक और बात है, क्या होता है कि जो गोल्डफिंच है एंटर्स बिहाइंड द ब्रांचेस. ओके. एंड व्हेन वी सी हर फेस वी मे सी द शेडो ऑफ हैंगिंग फ्लावर्स ऑन हर फेस. सो इन दिस वे हर फेस बिकम्स बार्ड. उसका चेहरे पे थोड़ा वो बार तो निशान तो होता है, लेकिन जो हैंगिंग फ्लावर्स होते हैं उनकी परछाई भी उसके चेहरे पर दिखने लग जाती है, और इस तरीके से जो है उसका चेहरा बार्ड बन जाता है. ठीक है, आप यहाँ पर इस तरीके से इसको ट्रांसफर एपिथेट लिखेंगे. थैंक यू स्टूडेंट्स.